एक औरत जरा सी लापरवाही में रेलवे ट्रैक पर जा गिरी। ये नजारा देखकर प्लेटफॉर्म पर खड़ा उसका बॉयफ्रेंड घबरा गया। उससे पहले कि औरत कुछ समझ पाती, एक ट्रेन तेजी से उसी ओर आ रही थी। वो डर के मारे कांप उठी, जैसे होश खो बैठी हो। लड़का तुरंत उसकी ओर झपटा ताकि उसे खींच सके, लेकिन अगले ही पल कुछ भयानक हुआ। रेल की पटरियों के बीच से जलती हुई भूतियां हथेलियां निकल आईं। वे हाथ उस औरत के शरीर को जकड़कर नीचे खींचने लगे। लड़का पूरी ताकत लगाकर उसे बचाने की कोशिश करता रहा, पर वो हाथ छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे थे। औरत डर के मारे चिल्लाती रही, अपने बॉयफ्रेंड से मदद की गुहार लगाती रही, लेकिन तभी ट्रेन तेज आवाज के साथ उन पर से गुजर गई। ट्रेन के जाने के बाद वहां सिर्फ सन्नाटा रह गया।